तो दोस्तों आपको मेरे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा दोस्तों बोर्ड वेब अपडेट के बारे में। एक रिसेंटली एक अपडेट आया था, सैटरडे को एक अपडेट आया था 2.0.6 का बोर्ड वेब अपडेट। फिर तो दोस्तों पहले बोर्ड का 2 बार अपडेट आ चुका है, एक वर्जन 9 का, जो कि आपका सबसे ज़्यादा क्वेश्चन है, वर्जन 9 अपडेट कब मिलेगा, फर्मवेयर अपडेट। हाँ दोस्तों, पहले एक बोर्ड वेब अपडेट आया था जिसके बारे में ऑलरेडी मैं 2 वीडियो बना चुकी हूँ, नहीं लगभग 3 वीडियो बना चुकी हूँ। वो वीडियो मैं मेरा आइकन में दे चुकी हूँ। उसके अलावा भी आपका बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है वर्जन 9 का अपडेट के बारे में, कब आएगा कैसे। तो दोस्तों ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुकी हूँ, आप वो वीडियो नहीं देखे तो एक बार देख लेना। दोस्तों आप चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि दोस्तों चाहे चैनल का आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तो आपको पास नोटिफिकेशन नहीं आएगा। मैं जो वीडियो बनाऊंगी तो आपके पास वो नोटिफिकेशन नहीं आएगा। तो चाहिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, उसकी सारी बेल आइकन को ऑल में दबा देना, क्योंकि मैं जो भी अपडेट बोर्ड एक्सटेंड के बारे में जो वीडियो बनाऊंगी आपके पास जल्दी से नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो दोस्तों चलिए अभी वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों चलिए अभी हम बोर्ड वेब अपडेट एप्लीकेशन का अपडेट करेंगे, जो कि 2.0.6 वर्जन है। देखेंगे इस अपडेट के थ्रू आपका क्या क्या चेंजेस हुई, क्या इम्प्रूवमेंट हुई है। चलिए देखते हैं प्ले स्टोर के अंदर। तो दोस्तों आप देख सकते हैं फाइनली मैं प्ले स्टोर अंदर आ चुकी हूँ। दोस्तों अब यहाँ पर मेरा अपडेट शो हो रहा है और ये है 2.0.6 वाला वर्जन। मैं एक प्रीवियस एक वीडियो बनाया था 2.0.4 के ऊपर, तो इसका अपग्रेडेड वर्जन है। या फिर आप बोर्ड वेब एप्लीकेशन के अंदर दोस्तों जाकर भी देख सकते हैं कहाँ पर अपडेट मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर आपको चेक फॉर अपडेट्स पर क्लिक करना होगा, ऑटोमेटिक आपको रीडायरेक्ट हो जाएगा प्ले स्टोर के अंदर, जहाँ पर आप इजीली ये कर सकते हैं। हाँ दोस्तों चलो देखते हैं दोस्तों यहाँ पर देख सकते व्हाट्स न्यू का दोस्तों आपको मिलेगा क्या क्या चेंजेस हुई है, ये इस अपडेट थ्रू आपको क्या क्या मिलेगा। तो चलिए फटाफट मैं उसका अपडेट कर लेती हूँ बोर्ड वेब एप्लीकेशन को। और दोस्तों ये ज़्यादातर उसका ऑप्टिमाइजेशन जो है एंड जो लैग बग था उसको फिक्स करने के लिए अराउंड 13 MB का एक अपडेट आया है। और दोस्तों यहाँ पर का जो वर्जन 9 वो कब आएगा कैसे आएगा आगे मैं बता हूँ। मैं पर प्रीवियस वीडियो भी एक देख लेना, आइकन में लिंक दे रखी हूँ। और दोस्तों चलिए थोड़ा सा टाइम लेता है इंस्टॉलिंग होने के लिए, थोड़ा टाइम देते हैं उसको। हम दोस्तों मैं जो बताया था कि व्हाट्स न्यू के अंदर को क्या क्या मिलेगा, तो वो भी लग लगते हैं। हाँ दोस्तों चलिए वो ओपन कर लेती हूँ एप्लीकेशन को। हम दोस्तों आप देख सकते हैं एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद चेंजेस देख लेते हैं कि क्या ही है। तो दोस्तों बस मैं आपको जो बताया था ऑप्टिमाइजेशन जो लैग बग थे एप्लीकेशन के अंदर वो ही फिक्स हुई है। तो दोस्तों ऑलरेडी मैं 2 ही वीडियो बना चुकी हूँ कि वर्जन 9 कैसे मिलेगा, कब मिलेगा। एंड आपका जो क्वेश्चन था अभी उसके ऊपर मैं पर्टिकुलर वीडियो बना चुकी हूँ, वो वीडियो आप जरूर देख लेना। और दोस्तों उसके अलावा आप अभी जो आप क्वेश्चन पूछेगा तो उसके भी जवाब मैं दूंगी। तो दोस्तों पहले देखिए क्वेश्चन होगा कि वर्जन 9 अपडेट कहाँ पर आएगा, आप कैसे करना होगा। तो दोस्तों देखते हैं आप कहाँ पर वर्जन 9 अपडेट कर पाओगे। तो दोस्तों चलिए देखते हैं कहाँ पर आप अपडेट कर पाएंगे वर्जन 9 को एंड कैसे मिलेगा, कहाँ मिलेगा। दोस्तों चले देखते हैं। दोस्तों फाइनली मैं बोर्ड वेब एप्लीकेशन आ चुकी हूँ, तो आपको फिर से पूरा दिखा देती हूँ। हम दोस्तों आपको आ जाएगा ना होगा डिवाइस के अंदर। हम दोस्तों देखो एकदम डार्क थीम होगा, तो मेरा हो गया है आफ्टर वर्जन 9 के बाद। हाँ दोस्तों आपको डिवाइस पर आना होगा, देन आपको एक्सटेंड पर क्लिक करना होगा। हाँ दोस्तों नीचे आपको स्वाइप अप करने के बाद दोस्तों आपको डिवाइस अपग्रेड यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पर ही आपको क्लिक करना होगा। और दोस्तों आपको फर्मवेयर वर्जन 9 का आएगा तो आपको अपडेट पर क्लिक करना होगा। दोस्तों ये वीडियो कैसे करना है दोस्तों, जो अपडेट आएगा तो ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ, एक बार जरूर देख लेना। दोस्तों एक्चुअली ये कोई सॉफ्टवेयर का मतलब कि जो अपडेट आया है जैसे कि 0.2.0.6 ऐसे में अपडेट आपको नहीं मिलेगा। दोस्तों ये ऑटोमेटिक प्रोसेस है। दोस्तों आप हमें क्लिक करेंगे वर्जन डिवाइस अपडेट के ऊपर, दोस्तों ये रिफ्रेश टाइप का यहाँ पर आइकन शो हो रहा होगा। तो फिर से हमको दिखा देती हूँ। दोस्तों रेड कलर का यहाँ पर ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो जाएगा एंड आपके पास अपडेट आ जाएगा। दोस्तों एकदम ये ऑटोमेटिक प्रोसेस है, आप मैनुअल खुद अपडेट नहीं कर पाओगे। एंड दोस्तों ये आपको जल्दी मिल जाएगा। दोस्तों आप यहाँ पर वरीड नहीं हुई है। दोस्तों और एक बात दोस्तों आपको यूजर पर जाना होगा। दोस्तों यहाँ पर नीचे चेक फॉर अपडेट्स
चेक फॉर अपडेट्स का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपका प्ले स्टोर का जो अपडेट आएगा आपको ओनली वो ही शो हो जाएगा। हाँ दोस्तों, बट आपका जो फर्मवेयर अपडेट में आपको जो अभी बताया, तो दोस्तों यहाँ पर डिवाइस पर जाना होगा, एक्सटेंड पर क्लिक करना होगा, देन आपको डिवाइस अपडेट पर क्लिक करना होगा। दोस्तों मैं जो परचेस किया था, तो मैं एक मतलब अपडेट के लिए दोस्तों एक बार में एक दिन के अंदर 2-3 बार मैं से स्वाइप अप रिफ्रेश करता रहता है। और दोस्तों फाइनल मुझे अपडेट मिल गया। तो दोस्तों दूसरा क्वेश्चन था कि जो अभी बोर्ड वेब अपडेट आया है उससे के अंदर क्या फर्मवेयर 9 का अपडेट आएगा। दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, ये आपका बोर्ड वेब एप्लीकेशन के अंदर डिवाइस अपडेट के ऊपर ही आ जाएगा। दोस्तों ये मैं जब ही मैं परचेस किया था दोस्तों, मैं सभी एक दिन के अंदर 3-4 बार रिफ्रेश कर रहा था। डिवाइस अपडेट जाने के बाद ही ऑटोमेटिक मेरा शो हो गया था कि अपडेट करने के वो वाला वीडियो आप जरूर देख लेना। हाँ दोस्तों, मैं कोई बोर्ड का एम्प्लॉयमेंट या फिर कोई उसके अंदर काम नहीं करती, मैं आपके तरह एक साधारण बायर हूँ, तो मेरा जो एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। हाँ दोस्तों, मुझे जहाँ बोर्ड के बारे में, जो वॉच के बारे में जहाँ मुझे इन्फॉर्मेशन है, मैं आपके साथ वो सब कुछ शेयर कर रही हूँ। हाँ दोस्तों, कुछ लोगों का डाउट था कि दोस्तों मेरा वर्जन 3 है, वर्जन 2 है, मुझे अभी तक नहीं मिला। तो दोस्तों आपको वेट करना होगा। तो दोस्तों जैसे कि कोई मोबाइल का तो सॉफ्टवेयर अपडेट आता है एंड्रॉइड 9, एंड्रॉइड 10 का, तो कुछ यूजर के पास जल्दी में आ जाता है, कुछ यूजर के पास थोड़ा लेट में आता है। दोस्तों मैं जब भी वॉच परचेस किया था तो मुझे अराउंड 25 से 26 दिन बाद ही मुझे अपडेट मिला था वर्जन 9 का फर्मवेयर अपडेट। उसके मुझे मिलने के बाद ही तुरंत ही मैं आपके लिए एक वीडियो बनाया था जो कि कैसे करना होगा, तो क्या होगा। तो अराउंड वो अपडेट थोड़ा लंबा टाइम लेता है, अराउंड 15 to 20 मिनट्स फुल मतलब लगेगा अपडेट होने के लिए, एक ऑकेट सिंबल आएगा। तो दोस्तों वो वीडियो में पर्टिकुलर बना चुकी हूँ कि कैसे आएगा, उसके होने के बाद क्या क्या चेंजेस हुए। आम दोस्तों और एक क्वेश्चन था कि दोस्तों वर्जन 9 अपडेट होने के बाद क्या क्या चेंजेस लगी। तो दोस्तों आपका अंदर जो एलेक्सा उसका थीम चेंज हो जाएगा, पहले बात ये। तो हाँ दोस्तों, आपका जो मोबाइल के अंदर एक पहले एक दोस्तों लाइट थीम था, तो अभी अपडेट होने के बाद, वर्जन होने के बाद दोस्तों आपका डार्क थीम आ जाएगा, बहुत सारा चेंजेस आ जाएगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, थोड़ा देर आप वेट कीजिए, आपके पास जरूर मिल जाएगा। कम से कम 1 महीना तो वेट आपको करना पड़ेगा। जब ये परचेस करने के बाद 1 महीना आपको वेट करना पड़ेगा, आपके पास ज़रूर आ जाएगा। नहीं आया है तो मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ, 3 स्टेप आपको बताई हूँ कि कैसे आएगा अपडेट। हाँ दोस्तों, अपडेट बना के एलेक्सा भी प्रॉब्लम आया था। हाँ दोस्तों, नोटिफिकेशन पर भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आया था, उसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ, जाइए जरूर देखिए। क्वेश्चन आपके पास कुछ क्वेश्चन होगा कि बोट वेब एक्सटेंड के ऊपर, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछिए या फिर हमें इंस्टाग्राम आईडी पर पूछ सकते हैं, जहाँ पर मैं ज़्यादा समय एक्टिव रहती हूँ। दोस्तों जाइए देखिए वो वीडियो, एंड कोई भी डाउट है तो मुझे पूछिए। हाँ दोस्तों, आगे मैं बोट वेब एक्सटेंड ऊपर उसका स्क्रीन गार्ड एंड जो स्ट्रैप आती है उसके बारे में भी अपडेट आपको दूंगी। तो दोस्तों आप मेरे साथ बने रहने के लिए दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को ऑल में दबा दीजिए, क्योंकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँगी तो आपके पास जल्दी से नोटिफिकेशन आ जाएगी। दोस्तों मेरे पास है बोट वेब एक्सटेंड और डीजो वॉच 2, तो इस दोनों वॉच के अंदर जो भी अपडेट आएगा तो मैं आपको पूरा जल्दी बता दूँगी। हाँ दोस्तों, मेरे साथ बने रहिए। आई थिंक आपको वीडियो अच्छा लगे दोस्तों, वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को शेयर कर देना। दोस्तों मिलते हैं न्यू वीडियो के अंदर।